हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग भी अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। बस ठीक ही हैं। आजकल यहाँ पर मौसम चेंज हो रहा है तो सबको कफ कोल्ड फीवर ऐसे आ रहा है। तो बस वही है, बच्चों की भी आजकल तबीयत ऐसी चल रही है। बच्चे बीमार पड़ते हैं ना तो वही मुश्किल होती है बच्चों के साथ ना, कि मतलब बच्चे लोग खाना पीना छोड़ देते हैं। तो वही मुश्किल हो रखा है आजकल मुझे, उनको क्या खिलाऊं कैसे खिलाऊं। स्कूल नहीं जा पा रहे और मेन बात यह है कि खाना नहीं कुछ खा पा रहे। सबसे ज्यादा दिक्कत यही होती है कफ एंड कोल्ड में। सबसे पहले रौनी को ही स्टार्ट होता है, फिर मिष्टी को होता है, फिर मुझे भी असर आ ही जाता थोड़ा बहुत। हल्का सा जुकाम है, ज्यादा नहीं, गले में पेन है, लेकिन सर में दर्द है मेरे बहुत ज्यादा। बस वही हम तीनों के तीनों एक साथ हो जाते हैं। रोटी सब्जी दाल राइस कुछ ही नहीं खा रहे। और खिचड़ी बनाओ तो खिचड़ी देख के तो बताऊँ तो मुझे भी खिचड़ी पसंद नहीं आती। मैं भी खिचड़ी पसंद नहीं करती। रौनी तो खा लेता था, मिष्टी बिल्कुल भी नहीं खाती। जल्दी से कुछ अच्छा सा बनाते हैं बच्चों के लिए, ताकि बच्चों का टेस्ट वापस आ जाए, बच्चे थोड़ा थोड़ा खाना स्टार्ट कर दें। इधर मैं झटपट वाला सांभर बनाऊंगी। देखो इसमें मैंने कुछ नहीं डाला क्योंकि सब्जी मेरे पास नहीं है। अरहर की दाल है, ये इसे तूर दाल भी बोलते हैं। और प्याज टमाटर इस कुकर में काट के रख लिया धो के दाल को। यहाँ पे मैंने इसमें पानी डाल दिया है। देखो थोड़ा सा नमक, थोड़ा सी हल्दी, थोड़ा सा सब्जी मसाला जैसे होता है, कोई भी मसाला घर पे पड़ा हो। और चुटकी भर हींग को डाला मैंने, हींग डाला है। और काली मिर्च पाउडर चुटकी भर। और इसमें 1 चम्मच मैंने ऑयल डाल दिया है। अब इसको सीटी लगा लेंगे। तड़का लगा लिया है, तभी डालूंगी। सूखा कड़ी पत्ता है मेरे पास, बस इसको बंद कर लूंगी। कलर वाली मिर्च डाल लूंगी। दाल मेरी यहाँ पर रेडी हो गई है। अब मैं तड़का भी इसमें पलट लूंगी। मैं थोड़ा सा अमचूर डालूंगी, थोड़ा फ्लेवर देने के लिए। इमली नहीं डाली मैंने बच्चों के चक्कर में। अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। खट्टा मीठा फ्लेवर देने छोटा वाला चम्मच चीनी डाली है, थोड़ा सा अमचूर डाला है, बस हो गया रेडी। बिना सब्जियों के बनाए सांभर बच्चों के लिए अच्छा रहता है, कोई नुकसान नहीं करता, बहुत कम ऑयल में बनता है। हरी हूँ मैं चटनी टमाटर वाली। इसमें टमाटर है 2 बड़े टमाटर, हरी मिर्च। और ये हरी मिर्च तीखी वाली नहीं है, नॉर्मल वाली है। ये थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली, ये थोड़ा सा लहसुन, थोड़ा सा ऑयल है। ये इसमें थोड़ी सी मैंने डाल दी सरसों के दाने, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, इसी का फ्लेवर आता है। मूंगफली तो मैंने भुनी हुई थी, लहसुन भी डाल दूंगी। इसमें मैंने हरी मिर्च भी डाल दी। हल्की सी हल्दी और नमक वेट करेंगे थोड़ी देर, अरे भी गल रहे हैं। बस थोड़ा ठंडा होने का वेट करेंगे, इसके बाद पीस देंगे इसको मिक्सी में। इडली डोसा के साथ तो यही चटनी अच्छी लगती है। और शायद टमाटर आजकल महंगे भी हो रखे हैं। हमने तो पिछले हफ्ते लिए थे तब 50 रुपए किलो थे, तब 2 किलो टमाटर ले लिए थे। अब तो शायद बहुत महंगे हुए होंगे यहाँ पे, हमें भी नहीं पता आसपास। यहाँ तो क्योंकि महंगे मिलते तो हमने तो मंडी से लिए थे जाके। सुन सब जगह टमाटर महंगे हो रहे हैं, तो वही है। मैंने अच्छा हमने पहले ही 2 किलो ले लिए। वाली बच्चों के लिए बनाई है, ये स्पाइसी नहीं है और ये थोड़ा स्पाइसी है, हम लोग के मतलब की है। तो बस ऐसी मैं जो भी चटनी में आती हूँ, चाहे हरी चटनी पुदीना वाली आती है तो वो भी बच्चों के लिए पहले अलग कर देती हूँ। हल्की सी मिर्च कम डालती हूँ, उसमें डालती हूँ बट कम। तो बस अब तैयार हो गई मैं सब कुछ। तो मैं बना रही हूँ आज सूजी की इडली। सूजी 2-3 चम्मच मैंने दही की डाली थी और बाकी पानी मिला के मिक्स कर लिया था। ऐसा घोल बना लिया। देखो ये मैंने नमक और तड़का लगाया है कड़ी पत्ते का और सरसों का, और चने डाले थे मैंने, कच्चे चने पिघले वाले, सब मिक्स कर लिए मैंने। इसका बैटर बना लिया है। अब इसकी इडली बनाएंगे हम। वेट करते हैं 10 मिनट बाद, खाली रख दूंगी मैं। 10-12 मिनट हो चुके हैं मुझे रखे हुए। अब चेक करते हैं फटाफट से। तो गाइस देखो ये बन चुकी है। सूजी की इडली है, कोई नुकसान भी नहीं करती। टेस्ट के लिए सांभर बन गया, इस बहाने बच्चे दाल भी पी लेंगे। वैसे तो बच्चे खा नहीं पाते, तो काफ़ी अच्छा है बच्चों के लिए देने के लिए। कोल्ड कफ में तो बहुत सही है, बच्चों का बिल्कुल टेस्ट चला जाता है, बच्चे कुछ खाना नहीं खा पाते। तो गाइस रेडी हो गई है मेरी प्लेट, तो फटाफट से देती हूँ। तो रेडी हो गई है रौनी आपकी प्लेट। मिष्टू आपके लिए मिला रही हूँ मैं। हाँ खा के बताओ रौनी कैसा बना। हाँ मिष्टू की प्लेट भी लेके आ रही हूँ मैं। आराम, सांभर में डलता है ना बेटा, ऑनियन भी डलता है। खाओ, गरम है सांभर आराम से। मिष्टू की प्लेट भी आ गई है। लो चम्मच कहाँ गई। मिष्टू को इस प्लेट में अच्छा लगता है ना, इसलिए मैं ठंडा करके लेके आई हूँ मिष्टू आपको। आओ अब खाओ। मिष्टू भी स्टार्ट करेगी अब।
सच में? मिष्टू आप बताओ कैसा लग रहा है सांभर? अच्छा लग रहा है? अभी और पीने से आपका कोल्ड ठीक हो जाएगा। ओके, सारा छोड़ दिया मिष्टू आपने? यार देखो पहले मम्मा की तरफ, सारा छोड़ दिया ना? क्या खाया आपने? कुछ भी नहीं खाया? अभी ध्यान टीवी में है। मैंने भी खा ली डेढ़ इडली। मिष्टू ने तो आधी थोड़ी सी खाई, लेकिन सांभर पी लिया थोड़ा सा। ये चलो ये है कि थोड़ा सा खाए लेकिन खा लिया। मिष्टू हैंड वॉश करने जा रही है। अच्छे से क्लीन करना। देखो ध्यान बिल्कुल टीवी पे है, दोनों की नजरें। दवाई दे दो दोनों को। देखो दवाई तो पीनी पड़ेगी ना, जब ये ठीक होगी जल्दी जल्दी। देखो इतने दिन से स्कूल भी नहीं जा रहे हो, छुट्टी हो रही है। लगा सुबह से कब दिन हो गई। तो सांभर तो खैर मेरा रेडी था, बाकी मैं तब तक और काम कर रही थी, अपने कपड़े वपड़े धो रही थी। तो बस अब चावल चढ़ा दूंगी थोड़ी देर में, और सांभर मेरा बना हुआ है। तो ऐसे 2 काम हो जाते हैं, ईजी हो जाता है दिन के लिए थोड़ा सा ना। तो फटाफट बन गया। मैं मुझे टाइम भी नहीं लगा बनाने में। चटनी में भी कितना टाइम लगता है। लहसुन छिलके में पहले से रखती हूँ, और मूंगफली भुनी हुई मैं रख देती हूँ पहले से। तो बस फटाफट से टमाटर काटने थे। थोड़ा सा बच्चों ने खाया, मैं ये नहीं कह रही कि पूरा फुल खाया, लेकिन हाँ थोड़ा सा ये है, बच्चों को थोड़ा अच्छा लगा, अपने मन से खाया बच्चों ने। जैसे और दिन खाना रखो तो चिड़चिड़ करते थे खाना देख के ना, हमें ये नहीं खाना वो नहीं, लेकिन आज थोड़ा खाया लेकिन खुश होके खाया। तो यही अच्छा लगता है कि बच्चे जो भी खाएं थोड़ा खाएं लेकिन खुश होके खाएं। अच्छा लगा सच में, बहुत कम ऑयल में अच्छा खाना बन गया। मिष्टू कैसा लगा था? कुछ नहीं, आधी इडली खाई लड़की ने। फेस दिखाओ पहले, बताओ। वो भी लगा लो, नहीं खा रही थी। सांभर पी लिया था इसने। फिर मैंने उसको टीवी दिखा के टीवी में बोला कि आप टीवी देखो, तो ये राइम्स वगैरह देखती रही, तब इसके मुंह में मैं डालती रही। तब भी उसने आधी इडली से अब नहीं खाने को, इतनी खांसी हो रही है। रोने को ज्यादा ही खांसी, रोने को जब भी होती है ना ज्यादा ही हो जाती है खांसी, क्योंकि ये लापरवाही कर देता है, बिल्कुल कंट्रोल नहीं करता। ना तो रैश करता है ना कुछ करता है, और छुप मना करते हैं कि सब चीजें नहीं खानी है तो खा लेता है ये। तो आप लोग भी बताना मेरा सांभर आपको कैसा लगा। जो मैंने सांभर सिंपल सा बनाया था, बिल्कुल बिना सब्जी को। सब्जी थी ही नहीं, जब सब्जी ना हो अब मैं इडली बना देती चटनी में, लेकिन वो होता कि चलो सूखा सूखा सा लगता। अब वही था, अब कहाँ जाना था मार्केट बच्चों को छोड़ के अकेले। तब इस चक्कर में कभी कभी होता मजबूरी होती, हम नहीं जा पाते। 2-3 से मेरी जैसे तबीयत खराब हो रही थी, मैं नहीं जा पा रही थी मार्केट सब्जी लेने। फिर वही था कि चलो अचानक से कुछ प्लान बनता है, जो है हमारे पास उसी में बन जाए। सबसे अच्छी रेसिपी वही होती है, जो है हमारे पास उसी में बन जाए। मुझे ऐसी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगती हैं, ये नहीं कि ताम झाम इकट्ठा करना पड़े जिसके लिए। हाँ कभी कभी की बात अलग होती है कि चलो कभी कभी हमारा कुछ मन करता तो उसके लिए हमें कुछ चीज़ें लेनी पड़ती है, पहले से प्लानिंग करनी पड़ती है ना। लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि अचानक से झटपट बन जाए और ज़्यादा सामान भी ना लगे उसमें। तो बस ये सोचा इन सुबह मैं पहले सोची थी इन लोगों के लिए, क्योंकि रोज सुबह उठ के होता था मैं क्या बनाऊँ जो खा लें, क्या बनाऊँ समझ ही नहीं आ रहा था। बस फटाफट से अचानक से मतलब सुबह उठ के बैठ के चाय पी रही थी, फिर सोचा कि चलो ऐसा कर देती हूँ। फ्रिज खोला तो सब्जी तो मेरे पास नहीं है, लेकिन मैं चलो देखते हैं बना के कैसा बनता है। लेकिन अच्छा बना सच में, लग ही नहीं रहा था बिना सब्जी वाला है, फ्लेवर पूरा आ रहा था। जैसे कई लोग करते हैं सांभर मसाला, मैं कभी आज तक कितनी मैं भी सांभर बनाती हूँ तो मैं कभी सांभर मसाला लेके नहीं आता, जो पड़ा रहता है मेरे पास ना वही डाल देती हूँ मैं। और बहुत ही अच्छा लगा था पी के, सच में मैं तारीफ नहीं कर रही अपनी, आप भी चाहे ट्राई कर लेना बना के, लेकिन सच में बहुत ही अच्छा बना था। और मेरे पास ऐसे भी पुराना मतलब सूखा हुआ कड़ी पत्ता था, लेकिन फ्रेश होता तो और भी अच्छा फ्लेवर आता, लेकिन इसका भी बहुत अच्छा फ्लेवर था, इसमें भी कड़ी पत्ते की खुशबू आ रही थी। तो बस वही है, ऐसे ही ट्राई करना चाहिए ना। इडली बजाई थी मैंने इनके लिए, कैसी लगी आपको? अच्छी थी, बहुत बढ़िया। ऐसा बताना, तारीफ मत करना झूठी। नहीं यार बहुत अच्छी थी, और सांभर भी बहुत अच्छा था, घर में ही बनाया था, और इडली भी अच्छी थी, चटनी भी अच्छी थी। हाँ बहुत बढ़िया, ऐसे बनाया करो रोज। हाँ रोज हाँ? इनको रोज पकवान मिल जाए ना। तू मुझे किचन में ही नहीं आने दे रही थी, क्योंकि सरप्राइज था ना, कुछ देख के चले जाते। इनको जब भूख लग जाती है तो किचन में ढूंढने चले जाते हैं क्या बना हुआ है खाने में। जाऊंगा नहीं, देखने भूख के लगी हुई तो फिर जाऊंगा नहीं किचन में। तो सरप्राइज होता है ना, तो सरप्राइज होता है, पहले खराब कर दो देख के। इनके लिए बचाई थी मैंने कहा चलो इनको भी टेस्ट करवाएंगे बच्चों नहीं अच्छी थी, बहुत सॉफ्ट थी, और रितु ने इडली के अंदर बहुत सारी चीजें डाली हुई थी, बहुत अच्छा टेस्ट था। बाहर से अगर हम इडली खरीदते हैं तो सिर्फ उसकी प्लेन होती है, प्लेन इडली होती है वाइट। रितु ने सूजी की बनाई थी, लेकिन उसके अंदर बहुत सारी चीजें डाली थी, बहुत अच्छी थी। तो गाइस इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो। अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।